और टू ए नाइटिगल जॉन कीट्स, माई हार्ट एज एंड ए ड्रोजी नमनस पेन, मेरा हृदय दुखता है, ड्रोजी नमनस आलसपन है, नमनस सूनापन है, पेंस दर्द है, माई सेंस मेरी इंद्रियां, एज दो ऑफ हेमलॉक आई हैड ड्रंक, जैसे मानो हेज दो जैसे मानो मैंने, हेमलॉक आई हैड ड्रंक मैं जैसे मैंने जहर पी लिया हो, ऐसी मेरी इंद्रियों की स्थिति है। और या एम्पटीड सम डल ओपिएट टू द ड्रेन्स, या फिर मैंने कोई नशा कर लिया हो, ओपिएट नशा, जिससे मेरा शरीर पूरा डल हो गया है, नीरस हो गया। या फिर 1 मिनट पास, या फिर मेरे को अभी 1 ही मिनट हुआ है। द लेथ वर्ड हेड संक, लेथ नदी में डुबकी लगाए हुए, लेथ नदी भी एक पौराणिक नदी है, उसमें भी डुबकी लगाने के बाद यही स्थिति होती है जैसी उसकी जहर पीने के बाद या फिर नशा करने के बाद हुई है, वैसी की वैसी स्थिति लेथ नदी में स्नान करने के बाद भी होती है, इसलिए लेथ नदी का भी इस्तेमाल किया उसने। आगे जॉन कीट कहता है नाइटिगल को संबोधित करते हुए, इट इज़ नॉट थ्रू ईव ऑफ दाई हैप्पी अलॉट, दाई हैप्पी अलॉट, तुम्हारी जो अत्यधिक खुशी है, अत्यधिक जो तुम आनंदित हो, उससे मेरे को ईवी ईर्ष्या नहीं है। बट बीइंग टू हैप्पी इन दाई हैप्पीनेस, बल्कि मैं तो तुम्हारी जो दाई हैप्पीनेस जो तुम्हारी खुशी है उसी में ही, बीइंग टू हैप्पी उसी से ही मैं भी खुश होना चाहता हूँ। दैट दो लाइट विंग्ड ड्राइड ऑफ द ट्री, जो तुम्हारे हल्के पंख है और जो पेड़ों की देवियाँ हैं, देवी है, इन सम मोलिडियस प्लॉट, ऐसे स्थानों पर तुम अपनी शानदार संगीत पैदा करती हो, शानदार गीत गाती हो। बीचीज ग्रीन, हरे बीचों के, हरे समुद्री किनारों पर, एंड शेडोस नम्बरलेस, और यहाँ पर तुम्हारी जो संगीत है वो अनंत रूप से गूंजता है। सिंगेस्ट ऑफ समर इन फुल थ्रोट ईज, गर्मी के दिनों में भी तुम यहाँ पर फुल थ्रोटेड, पूरा गला खोल के, ईज बड़े आराम से गीत गाती हो, अत्यधिक गीत गाती हो, इससे लोगों को बड़ी खुशी होती है। गर्मी के दिनों में अधिकतर यूरोप के लोग समुद्री किनारों पर आते हैं, तो उस समय ये गीत गाती है तो उन्हें बड़ा आनंद आता है, इसलिए इस्तेमाल किया गया है ये। फॉर ए ड्रॉट ऑफ विंटेज दैट हैड बीन कूल्ड अ लॉन्ग एग इन डीप डेवलप्ड अर्थ, आगे जॉन किट कहता है कि मेरे को एक ड्रॉट ऑफ विंटेज, एक शराब का प्याला चाहिए, दैट हैड बीन कूल्ड, जो कि ठंडा हो, लॉन्ग एक लंबे समय तक, जिसको इन डीप डेवलप्ड अर्थ, ज़मीन के अंदर रखा गया हो, दफनाया गया हो, टेस्टिंग ऑफ फ्लोरा, और जिसका स्वाद प्राकृतिक हो, फ्लोरा वनस्पति की देवी को बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर स्वाद से हैं कि उस शराब के प्याले का स्वाद प्राकृतिक हो। कंट्री ग्रीन, जो ग्रामीण क्षेत्र हैं, हरे भरे ग्रामीण क्षेत्र है जहाँ पर लोग नाचते हैं। प्रोवेंशल सॉन्ग, फ्रांस के गीत गाते हैं, फ्रांस के लोग जो हैं वहाँ के गीत गाते हैं, इसे प्रोवेंशल सॉन्ग बोला गया है। सनबर्ट मिर्थ, और जो किसान हैं, जो सनबर्ट, सूर्य से जिनके मुंह काले हो गए हैं, वे भी मिर्थ आनंदित होकर के ये ऐसी शराब पी कर के गीत गाते हैं। फॉर ए बीकर फुल ऑफ वार्म साउथ, और मेरे को एक प्याला या फिर एक प्याला ऐसा दो शराब का जो वार्म, गर्मजोशी से भरा हो, गर्माहट से भरा हो, फुल ऑफ ट्रुथ, जिसमें पूरी सच्चाई हो, सत्यता हो, जैसे द ब्लिस हिपोक्रेन, जैसे रंग बिरंगा झरना होता है, विद लेडेंड बबल, जिसमें बबल फूटते रहते हैं, विंकनिंग एट द ब्रिम, जिसके किनारों पर बबल फूटते रहते हैं, एंड पर्पल्ड स्टैंड माउथ, और ऐसे प्याले से मैं अपना मुंह पर्पल करना चाहूँगा, बैंगनी रंग से रंगना चाहूँगा। दैट आई माइट ड्रिंक, और ऐसा प्याला पी करके, एंड लीव द वर्ल्ड, इस संसार को मैं छोड़ दूँगा, अनसीन, बिना देखे ही, एंड विद दी फेड अवे इनटू द फॉरेस्ट डिम, और इसी प्रकार से दी, तुम्हारे साथ में फेड अवे, चला जाऊंगा, इन द फॉरेस्ट, जंगल में, डिम, और फिर वहाँ गायब हो जाऊंगा, वहाँ अदृश्य हो जाऊंगा। फेड, फार अवे, बहुत दूर चला जाऊंगा इस संसार से। डिसॉल्व एंड क्वाइट फॉर गॉड,
और फिर कभी याद नहीं करूँगा। क्वाइट फॉरगेट, बिल्कुल भूल जाऊँगा। व्हाट दो अमोंग द लीव्स हैज़ नेवर नोन, और इन लोगों के को मैं इस प्रकार से छोड़ दूँगा, नेवर नोन जैसे मानो मैं इन लोगों के बारे में, संसार के बारे में कभी जानता ही ना हो। द वियरनेस, द फेवर एंड द फ्रेट, इस संसार में जो वियरनेस थकान है, द फेवर लोगों के बीच में जो बुखार है, बीमारियां हैं, एंड द फ्रेट, और जो लोगों के बीच में चिड़चिड़ापन है, ऐसे संसार को मैं कभी वापस याद नहीं करूँगा। हेयर वेयर मैन सिट एंड हेयर ईच अदर, यहाँ पर लोग एक दूसरे के पास बैठते हैं और एक दूसरे के दुखों को सुनते हैं या एक दूसरे के दुखों को बांटते हैं। वेयर पाल्सी शेक से फ्यू, और यहाँ पर पाल्सी शेक बहुत सारे लोग लकवाग्रस्त रहते हैं, या फिर यह कहें कि पाल्सी शेक है फ्यू, इन लोगों में से कुछ लोग लकवाग्रस्त भी होते हैं। सैड, कुछ लोग दुखी होते हैं, और कुछ व्यक्ति लास्ट ग्रे हेयर, जिनके सफ़ेद बाल हो जाते हैं या फिर बूढ़े हो जाते हैं, ऐसा जीवन जीते जीते। वेर यूथ, और युवा जो हैं, ग्रोस पेल, वे भी कमज़ोर होते जाते हैं। स्पेक्ट्रीन थीन, स्पेक्ट्रीन थीन, वे भी आने वाले समय की, स्पेक्ट्रिंग का अर्थ आने वाले समय की सोचते रहते हैं, और इस सोच में ही थीन एंड डाइस, कमज़ोर हो जाते हैं, और ऐसे सोचते सोचते ये भी अपना जीवन समाप्त कर लेते हैं। वेहर बट टू थिंक इज टू बी फुल ऑफ सोरो, यहाँ पर ये व्यक्ति सोचते हैं टू बी फुल ऑफ सोरो, केवल दुखों से भरी हुई बातों के बारे में ही सोचते रहते हैं। लेड एंड आइड डिस्पेयर, इनकी जो आंखों पर भारीपन होता है, डिस्पेयर निराशापन होता है। वेयर ब्यूटी कैनॉट कीप हर लस्ट्रियस आइज, यहाँ पर सुंदरियाँ या युवतियाँ भी अपनी आंखों की चमक को नहीं रख सकती, बनाए नहीं रख सकती, वो भी अपनी चमक खो देती है। और या फिर न्यू लव पाइन एट देम बियॉन्ड टू मोरो, या फिर यहाँ पर जो नए नए जोड़े होते हैं वह भी विलाप करते रहते हैं। जब सुंदरी अपनी या युवती अपना सौंदर्य खो देती थी तो वह भी विलाप करते रहते हैं। दो वाज नॉट बोर्न फॉर डेट इमोर्टल बर्ड, आगे नाइटिंगेल को संबोधित करते हुए वापस जॉन कीट बोलता है, यद्यपि दो तुम वाज नॉट बोर्न पैदा नहीं हुई हो, फॉर डेट मृत्यु के लिए, इमोर्टल बर्ड अमर पक्षी तुम मृत्यु के लिए पैदा नहीं हुए हो। नो हंग्री जनरेशन ट्रीट दी डाउन, और कोई भी भूखी पीढ़ी तुम्हें नहीं झुका सकती, ट्रीट दी डाउन तुम्हें नहीं झुका सकती। द वॉइस आई हेयर दिस पासिंग नाइट वाज हर्ड, इस रात को जो आवाज़ मैंने सुनी, गुजरती हुई सुनी, तुम्हारी जो आवाज़ सुनी। इन एसेंट डेज, पुराने समय में भी नाइटिगल तुम्हारी आवाज़ें, एम्परर एंड क्लाउन, सम्राट और उनके साथी लोग भी तुम्हारी आवाज़ें सुनते होंगे। परहैप्स द सेल्फ सेंग सॉन्ग दैट फाउंड ए पथ, शायद ऐसा का ऐसा ही गीत उन्होंने भी सुना होगा। फाउंड ए पथ, किसी रास्ते पर उन्होंने भी ऐसा गीत उन्हें मिला होगा या उन्हें सुना होगा। थ्रू द सैड हार्ट ऑफ रुथ, या फिर जो रुथ है, रुथ एक रानी है, पुराने समय की पौराणिक रानी है, इनकी बाइबल में उल्लेख है इसका, रुथ का। रुथ भी जब दुखी हुई होगी, वैन सिक फॉर होम, या फिर घर पे वह बीमार रही होगी या अत्यधिक दुखी हो गई होगी, उस समय उसने भी तुम्हारा ये गीत सुना होगा। या फिर आगे कहा गया है कि शी स्टूड इन टीयर्स अमिड द एलियन कॉर्न, वह खेतों के मध्य में खड़ी होकर के रोती होगी, उस समय उसने तुम्हारा ये गीत सुना होगा। द सेम दैट ऑफन हैथ, अक्सर वैसा का वैसा ही गीत जैसा अभी तुम गाती हो। चार्म्ड मैजिक कैसमेंट ओपन ऑन द फोम, या फिर वैसे किसी समुद्री किनारे पर जो आकर्षित करने वाला या जादुई जो किला है, वहाँ पर खुली खिड़कियों से जो समुद्र में जाग दिखते हैं, उस समय भी तुमने ये गीत गाया होगा
पेरियस सी, जहाँ जिस किले के किनारे खतरनाक समुद्र होता है, इन फेरी लेडेन फोलोन, और वहाँ पर फेरी लेडेन फोलोन लाचारी स्थिति होती है, अत्यधिक दयनीय स्थिति होती है। वहाँ पर भी तुम्हारा ये गीत, उन्होंने भी ये गीत सुना होगा। फोलोन, लाचारी, द वेरी वर्ड इज लाइक ए बेल, ये शब्द एक घंटी की तरह है। टू टेल मी, जो मेरे को बताता है, बैक वापिस, फ्रॉम दी टू माई सोयल सेल्फ, ये लाचारी मेरे को वापस मेरी आत्मा की ओर ले जाती है, मेरी वास्तविकता की ओर मेरे को ले जाती है। एड्यू, और मैं अब विदाई लेना चाहता हूँ। द पेन शी कैन नॉट चीट सो वेल, नाइटिगल तुम्हारी जो कल्पनाएं हैं, आनंद देने वाली जो कल्पनाएं हैं, कैन नॉट चीट सो वेल, वो मेरे को इतनी आसानी से धोखा नहीं दे सकती। है शी इज फेम्ड टू डू, जैसा कि नाइटिगल ऐसा करने के लिए, धोखा देने के लिए, डिशिंग हेल्प, धोखा देने के लिए प्रसिद्ध है, लेकिन वह जॉन कीट को धोखा नहीं दे सकती। एड्यू एड्यू, मैं तुम्हें विदाई देता हूँ। दाई प्लेंटिव एथम फेड्स, और जो तुम्हारा प्लेंटिव एथम है, दुख भरा गीत है, फेड्स, अब वो मेरे लिए फेड कमज़ोर होता जाता है। पार्ट द नियर मिडोज, अब तुम्हारा गीत मेरे को पास के घास के मैदानों से मैं इसको सुनता हूँ। अवर द स्टिल स्ट्रीम्स, ऊपरी झरनों से इसे मैं सुनता हूँ। अब द हिल साइड, ऊपरी पहाड़ियों से मैं इसे सुनता हूँ। नाउ इट इज़ बरीड डीप, अब ये पूरी तरह से दब गया है, दफन हो गया है। इन द नेक्स्ट वैली ग्लेड्स, आगे की पहाड़ियों में। वाज इट अ विजन, क्या केवल ये एक दृश्य ही था, तुम्हारा गीत क्या ये एक दृश्य था, और या वैकिंग ड्रीम, या जागे हुए देखा हुआ सपना था। प्लीड इज दैट म्यूजिक, अब ये तुम्हारा संगीत उड़ गया है। डू आई अवेक और स्लीप, क्या मैं जाग गया हूँ या फिर मैं नींद में हूँ।